Assalamu alaikum and very good morning to my dear students. How are you all? I hope you all are healthy and happy at home. And alhamdulillah for that. So my dear students, this is a lesson number 5 and welcome to my Arabic class. So before this we completed our lesson number 4 and its exercises. Okay, and what is the grammar point in that lesson? Zamire muttasila. In this lesson, some of the grammar point, some of the zamire muttasila and asmaul ishara. Asmaul ishara means demonstrative pronouns, right? We discuss about it after this. First, we do a translation. Ad-darsul khamisu, lesson number 5. Kitabi jadidun. Kitabi means my book. Jadidun means new. Kitabi jadidun. My book is new. My book is new. Kitabi. See, kitabun means only a book. When it become a my book, कब बन जाएगा वो माई बुक? जब हम उसके साथ ज़मीर मुत्तसिला, वाहिद मुज़क्कर व मुअन्नस मुतकल्लिम अटैच करेंगे, राइट? सो किताबी जदीदुन, माई बुक इज़ न्यू. हाज़ा किताबुन, दिस इज़ अ बुक. देन हाज़ा किताबुन जदीदुन, दिस इज़ अ न्यू बुक. जदीदुन मीन्स न्यू. ओके, देन अब उसके सामने वाला भी सेंटेंस ले लेंगे. तिलका सैयारतुन, दैट इज़ अ कार. तिलका सैयारतुन गालियतुन, दैट इज़ एन एक्सपेंसिव कार. सी, तिलका यूज़ किया सैयारतुन के लिए. व्हाट इज़ द रीज़न बिहाइंड दैट? उसके पीछे क्या वजह है कि तिलका यूज़ किया? क्यों जाली का यूज़ नहीं किया? बिकॉज सैयारतुन, एंड ऑफ द वर्ड देर इज़ अ गोल ता. And gol ta is sign of the feminine word. Okay? So जब भी हमें दूर की कोई चीज़, इंसान, कुछ भी बताना है तो हम मेल है तो जालिका का इस्तेमाल करेंगे और फीमेल है तो तिलका का इस्तेमाल करेंगे, राइट? सो तिलका सैयारतुन गालियतुन, दैट इज़ एन एक्सपेंसिव कार. नंबर 2, हाजा किताबी, दिस इज़ माई बुक. किताबी जदीदुन, माय बुक इज़ न्यू. देन तिलका सैयारती, दैट इज़ माय कार. सैयारती गालियतुन, माय कार इज़ एन एक्सपेंसिव. ओके, नाउ हाज़िही मदरसतुन, दिस इज़ अ, हाज़िही मदरसतुन, दिस इज़ अ स्कूल. हाज़िही मदरसतुन जदीदतुन, this is a new school. Now you can see here they are using a hazihi. Haza kyun nahi use kiya? Because madrasatun feminine word hai. So whenever we have to show the thing, person or animal nearby us and it is the feminine, that time we use hazihi. And if it is the masculine, that time we use haza. सो हाज़िही मदरसतुन, दिस इज़ अ स्कूल. हाज़िही मदरसतुन जदीदतुन, दिस इज़ अ न्यू स्कूल. नाउ ज़ालिका वलदुन, दैट इज़ अ बॉय. ज़ालिका वलदुन तवीलुन, दैट इज़ अ टॉल बॉय. यू कैन सी हियर ज़ालिका दे यूज़. वाई? वलदुन इज़ अ बॉय, राइट? ज़ालिका वलदुन, दैट इज़ अ बॉय. ज़ालिका वलदुन तवीलुन, दैट इज़ अ टॉल बॉय. हाज़िही मदरसती, दिस इज़ माई स्कूल. मदरसती जदीदतुन, माई स्कूल इज़ न्यू. हाज़िही मदरसती, दिस इज़ माई स्कूल. मदरसती जदीदतुन, माई स्कूल इज़ न्यू. ज़ालिका वलदी, दैट इज़ माई बॉय. ज़ालिका वलदी, दैट इज़ माई बॉय. वलदी तवीलुन, माई बॉय इज़ टॉल. अंडरस्टूड? सी व्हाट वी लर्न इन दिस लेसन, टू ग्रामर पॉइंट. फर्स्ट ऑफ ऑल डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस एंड वी कॉल्ड इट इन अरबिक अस्माउल इशारती. व्हाट वी कॉल्ड इट? अस्माउल इशारती. देर इज़ अ टू टाइप. इसमें इशारा लिल करीब,
एंड सेकंड वन इज इसमें इशारा लिल बाईद, इसमें इशारा लिल करीब मीन्स whenever we have to show the thing, person or animal nearby us, that time we use haza for a male and hazihi for a female. Masculine ke liye haza, feminine ke liye hazihi. And then second type of asmaul ishara, isme ishara lil ba'id, right? Means whenever we show the thing, a person, animal, okay, that time we use zalika for a masculine and tilka for a feminine. Okay, and for a plural, isme ishara lil karib, haulai we can use for a both, and ulaika for a isme ishara lil baid plural we can use for both. Understood? Now second thing is zamair, zamire muttasila. So what we call zamair in English pronouns, there is a two type of zamair, zamire muttasila means attached pronouns and zamire munfasila means detached pronouns. Understood? Attached pronouns means zamire muttasila are those pronouns who can't write without any other words support, and zamire munfasila means detached pronouns are those pronouns are able to write without any another word support. Attached को आपको किसी के साथ joint कर ही लिखना पड़ेगा दूसरे noun के साथ, और detached को क्या है कि आप ऐसे भी लिख सकते हो. Understood? Both have a 14 letter form. देखो पहले मैं आपको attached बताती हूँ, यानी जो joint कर लिख सकते हैं मुत्तसिल. Okay? Who, हुमा, हुम, हा, हुमा, हुन्न, क, कुमा, कुम, की, कुमा, कुन्न, या एंड ना. जो या है वो सिंगुलर है, मेल एंड फीमेल दोनों के लिए यूज़ होगा, और ना जो है वो प्लूरल है, वो भी दोनों के लिए यूज़ होगा. देन डिटेच प्रोनाउंस मैंने आपको बुक में भी दिखाया है, हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन्न, अंत, अंतुमा, अंतुम, अंति, अंतुमा, अंतुन्न, अना, नहनु. ओके, सो दिस इज टू ग्रामर पॉइंट व्हाट वी लर्न फ्रॉम दिस लेसन. डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस मीन्स अस्माउल इशारा, एंड जमाइर मीन्स जमीरे मुत्तसिला एंड मुनफसिला प्रोनाउंस अटैच एंड डिटैच. वन मोर टाइम आई डू अ ट्रांसलेशन दैट यू कैन अंडरस्टूड प्रॉपरली. किताबी जदीदून, माय बुक इज न्यू. हाजा किताबुन, दिस इज अ बुक. हाजा किताबुन जदीदुन, दिस इज अ न्यू बुक. तिल्क सैयारतुन, दैट इज अ कार. तिल्क सैयारतुन गालियतुन, दैट इज एन एक्सपेंसिव कार. हाजा किताबी, दिस इज माय बुक. किताबी जदीदुन, माय बुक इज न्यू. तिल्क सैयारती, दैट इज माय कार. सैयारती गालियतुन, माय कार इज एन एक्सपेंसिव. हाजिही मदरसतुन, दिस इज अ स्कूल. हाजिही मदरसतुन जदीदतुन, दिस इज अ न्यू स्कूल. जालिक वलदुन, दैट इज अ बॉय. जालिक वलदुन तवीलुन, that is a tall boy. Hazihi madrasati, this is my school. Madrasati jadidatun, my school is new. Zalika waladi, that is my boy. Waladi tavilun, my boy is tall. I hope you all are understood this lesson. If you have any kind of doubt regarding lesson or grammar point, you can ask me in our live classes. I will explain you again this thing that you can understood properly. Okay, my dear students, so we will meet in our live classes. Till then, stay home, stay safe. Assalamu alaikum.